नमस्कार आप सभी को। मैं हूं ज्योति सिन्हा और हमारे चैनल एमरेड बिजनेस में आप सभी का स्वागत है। आजकल त्योहारों का मौसम चल रहा है तो मिठाइयां बनाना तो बनता है। आइए देखिए, बेसन के लड्डू बना रही हूँ। कैसे बनाती हूँ आइए जानते हैं। गिरियाँ 1 कप ली हूँ शुद्ध घी, थोड़ी सी ड्राई फ्रूट्स और 5 से 6 मैंने छोटी इलायची को कूट ली हूँ, जिसकी मैंने छिलके निकाल दी हूँ। और जिस कप से घी ली हूँ उसी कप से 1 कप है ये रवा, जिसे कहते हैं सूजी, वो मोटी वाली है। और 2 कप है बेसन और 2 कप ही है ये पीस ली हूँ मैं चीनी को। अब सबसे पहले मैं एम्बे क्वीन को चढ़ाऊँगी गैस पे। गैस को स्लो रखूँगी। देखती हूँ गर्म हो चुके हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ सूजी को मैं फ्राई करूँगी। ये थोड़ा सा पिंक शेड करूँगी, जब खुशबू आने लगेंगे तो इससे मैं निकाल लूँगी। 3 से 4 मिनट चलाऊँगी। ये देखिए फ्राई हो रहे हैं। ये देखिए ये पिंक कलर के हो चुके हैं और खुशबू भी आने लगे हैं इसमें से। अब मैं इसे निकाल लूँगी दूसरे बर्तन में। फिर से पैन चढ़ाऊँगी और इसमें डालूँगी मैं बेसन। ये देखिए बेसन डाली और बेसन को भी फ्राई करूँगी और इसे भी थोड़ा पिंक शेड तक, खुशबू आने तक फ्राई करूँगी। इसे आप चलाते रहिए, नहीं तो नीचे अगर बर्तन में पकड़ लेंगे तो फिर लड्डू आपका जले हुए और फिर उसमें से एक अलग से स्मेल आने लगेंगे, इसलिए आप इसे लगातार चलाते रहें। ये देखिए अब इसमें से खुशबू आने लगे हैं। अब इसे और 2 से 3 मिनट फ्राई करूँगी। लड्डू एकदम दानेदार बनेंगे। जैसे आप मार्केट में जाते हैं तो देखते हैं कि एक दानेदार लड्डू होते हैं, एक बिल्कुल प्लेन से होते हैं। तो ये मैं दानेदार लड्डू बना रही हूँ। ये देखिए खुशबू आने लगे हैं और ये पिंक कलर के हो चुके हैं। अब इसे भी मैं निकाल लेती हूँ। अब इसे भी इसमें डाल लेती हूँ। तो मैं ठंडे होने के लिए रख दी हूँ। अब मैं चाशनी बना रही हूँ, तो मैं चीनी डाल रही हूँ और चीनी में मैं उसी कप से आधा कप पानी डालूँगी। ऐसे मैं चाशनी तैयार कर रही हूँ। 2 तार का चाशनी बनाऊँगी। अब इसको ऐसे आप मिलाते रहिए धीरे धीरे। अगर आपका चीनी खराब है, जैसे कि बहुत ज़्यादा गंदे हैं, तो इसमें आप 2 चम्मच दूध डाल के इसे आप ऊपर से जितने फेन होते हैं उसे आप हटा सकते हैं। नींबू भी डाल सकते हैं, उससे भी आपका चाशनी का कलर वाइट हो जाएंगे। ये देखिए आप दूध डाल सकते हैं इसमें 2 चम्मच। मैं नींबू डाल रही हूँ, 2 से 3 बूंद इसमें डालिए बस। फिर ये कलर चाशनी का देखिए चेंज हो जाएंगे। ये देखिए इसे चलाते रहिए और इसे 2 तार के चाशनी देखिए। अभी तो ये इस तरह से बिल्कुल जल्दी गिर रहे हैं। जब चाशनी बन जाएंगे तो ये धीरे धीरे गिरेंगे। ये देखिए अभी बिल्कुल लगातार गिर रहे हैं। अभी ये देखिए अब देखते हैं कि ये कितने तार के तैयार हुए हैं। देखिए अभी थोड़ा थोड़ा ये बिल्कुल चिपचिपा सा हो रहा है। अब इसमें से 2 तार हो जाएंगे। 1 मिनट और इसे पकाऊंगी। ये देखिए आप दूसरे तरीके से भी देख सकते हैं कि आपका चाशनी तैयार हुआ है या नहीं। आप पानी लीजिए थोड़ा सा, उसमें इसे डालिए। ये देखिए बिल्कुल नीचे आपको दिख नहीं रहा होगा। ये देखिए ये दिख रहे हैं। तो ये तार देखिए बन रहे हैं। 1 मिनट में ये मैं इसे उतारूंगी
हो चुके हैं। अब मैं इसमें इलायची पाउडर डाल रही हूँ। इससे खुशबू लड्डू में फ्लेवर भी काफ़ी अच्छी आएगी। अब मैं इस सभी को मिक्स कर दे रही हूँ और इसे थोड़ी देर के लिए ठंडे होने दे रही हूँ। अब मैं दूसरा पैन चढ़ाऊँगी। पैन चढ़ाई हूँ और इसे मैं गरम कर रही हूँ और इसमें थोड़ी सी मैं डालूँगी घी डालूँगी और इसमें ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करूँगी, जिससे एक अच्छी सी खुशबू आएंगे। तो फिर मैं इसे निकाल लूँगी। अब इसे मैं फ्राई करूँगी। 1 से 2 मिनट में ड्राई फ्रूट फ्राई हो जाएंगे। ये देखिए अच्छी खुशबू आ रही है। अब इसे भी मैं उन मिश्रण में मिक्स कर दूंगी और थोड़े से मैं घी को गर्म कर लेती हूँ। अब जितना घी चाहेगा थोड़े थोड़े डाल के मैं बाइंड करूँगी। आप एक बार में पूरा घी डाल दें। अभी मैं घी गर्म हो चुका है। अब मैं गैस बंद कर रही हूँ और इसे मिश्रण को मैं मिक्स कर रही हूँ और इसमें थोड़े थोड़े मैं घी डालूँगी और मिक्स करूँगी और थोड़ा हल्का जब हाथ सड़ने लायक हो जाए तो फिर बाइंड करूँगी, क्योंकि ठंडा भी हो जाएगा तो भी बाइंड नहीं होगा लड्डू। तो इसे मैं अब इसमें देखिए और थोड़े से मैं घी डालूँगी और इस तरह से अब एक बार आप डालते हैं तो फिर पता ही नहीं चलेगा कितना डाले हैं, तो गीला भी हो सकता है। अब ये देखिए और थोड़ी सी डालूंगी मैं। क्या इस तरह से बनाने से आप देखिए कितना कम घी में मैं लड्डू तैयार कर लेते हैं। अब ये हो चुके हैं। अब मैं देखती हूँ। अब 2 से 3 मिनट के लिए थोड़ा ठंडा होने दे रही हूँ। ये देखिए हाथ सहने लायक हो चुके हैं। अब इसे मैं लड्डुओं को बाइंड करूँगी। तो इस तरह से लूँगी। आप अपने हिसाब से जितना बड़ा बनाना है तो आप बना सकते हैं। और इस तरह से आप लड्डू छोटा बड़ा जिस साइज का बनाना है आप बनाइए। और ये देखिए इस तरह से घुमाते रहिए तो फटेंगे भी नहीं और बहुत अच्छे तैयार होंगे। ये देखिए बिल्कुल गोल हुए हैं। अब इसे भी मैं रख रही हूँ। इस तरह से सभी को मैं तैयार कर लेती हूँ। ये देखिए सभी लड्डू मैंने तैयार कर ली हूँ। अगर आपका जैसे बनाने में देर हो रहा तो अंदर क्योंकि वो चिपकेंगे, तो फिर क्या है, फिर से आप इसे गर्म कर लीजिए और फिर से बाइंड कर लीजिए। तो इस तरह से आप सभी लड्डुओं को मैं तैयार कर ली हूँ और ये देखिए डेकोरेट भी कर दी हूँ। और कितना कम क्वांटिटी में घी लगा है, ये देखिए एक थे बस, इससे मैं 2 चम्मच ली हूँ और ये लड्डू तैयार है। और वैसे अगर किसी और बर्तन में आप बनाते हैं एम्बे क्वीन के अलावा तो उसमें काफ़ी सारे घी लगते हैं। आप देखे भी होंगे कितने सारे वीडियो भी। और ये देखिए कितना कम घी से मैं ये लड्डू को तैयार की हूँ। और खाइए, इस दिवाली पे आप भी बनाइए, कोई भी त्यौहार पे बनाइए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें। थैंक यू।